जब सब कुछ बिखरता है ना, तो समझ लेना शिव ने काम शुरू कर दिया है। कभी रिश्ते छूटते हैं, कभी सपने टूटते हैं, कभी लगेगा जैसे ईश्वर ने सुनना छोड़ दिया, पर असल में महादेव तुझे शुद्ध कर रहे हैं, तेरी आत्मा को तैयार कर रहे हैं कुछ महान के लिए। शिव निर्माण से पहले विनाश करते हैं, और तू उनके भक्त हो तो तुझ में भी वही प्रक्रिया होगी। जो कुछ छिन रहा है, जो तुझसे छूट रहा है, वो बोझ था, शिव खुद हटा रहे हैं।